हेलो दोस्तों। आज एक नॉर्मल सा होम थिएटर रिपेयर करके आपको दिखाऊंगा। और दोस्तों आप एक बार देख लीजिए, ये जो होम थिएटर है इसका जो वॉल्यूम कंट्रोल और बेस कंट्रोल दिया गया है। और दोस्तों इसका जो पीसीबी होता है आपको एक बार क्लियर करके दिखा देता हूँ। आप देख सकते हो कि ये तीनों 20-30 ऐसी का पीसीबी है। और ये होम थिएटर का एक ट्रांसफार्मर यूज़ किया है। ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है कि छोटा प्रॉब्लम कभी कभी बड़ा हो जाता है छोटा सा मिस्टेक के लिए। तो इसी के ऊपर ये प्रॉब्लम। ठीक है दोस्तों, फर्स्ट आप देख लीजिए इसका जो प्रॉब्लम आता है। लाइन देने के बाद इस टाइप साउंड आता है। बेस ऐसे भी ऐसा साउंड आता है और अलग अलग जो आउटपुट स्पीकर होता है सभी स्पीकर से इस तरह साउंड आता है। तो आइए इसका प्रॉब्लम के बारे में मैं डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों ये जो पीसीबी है, फर्स्ट जो प्रॉब्लम आता है, ये जो तीनों आईसी होता है, कुछ भी आईसी हो सकता है, जिस आईसी शॉर्ट हो जाता है उसीलिए उस आईसी का स्पीकर उस टाइप साउंड आता है। तो इसलिए मैं तीनों आईसी ही चेंज कर दिया है, तब भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ है। तो उसका बाद तो दोस्तों आपको दिखा देता हूँ कि ये न्यू जैसा बूट दिखा जाता है। और फर्स्ट तो मैं ये आईसी को चेंज किया। एक्चुअली ये प्रॉब्लम कहाँ से आता है ये फर्स्ट आपको एक बार डिस्कस कर देता हूँ। तो दोस्तों ये चारों जो डायोड होते हैं, ये चारों डायोड से भी प्रॉब्लम अधिक होता है। कोई भी एक डायोड शॉर्ट और लीकेज हो सकता है। और उसका पास जो 5 वोल्ट रेगुलेटर ऐसे है, ये भी प्रॉब्लम होने के लिए, शॉर्ट होने के लिए भी प्रॉब्लम आता है। तो दोस्तों तब भी उसका बाद ये मैं सब कुछ चेंज किया। और उसका बाद ये जो दो फिल्टर कैपेसिटर, बड़ा वाला जो फिल्टर कैपेसिटर देख रहे हो, ये प्रॉब्लम होने के लिए भी प्रॉब्लम हो सकता है। तो दोस्तों ये कैपेसिटर को मैं लास्ट जब चेंज करने के लिए जाता हूँ तो मैं सोल्डरिंग जो आयरन इस पर टच करने के बाद एक कैपेसिटर वो ओपन हो गया है। तो इसलिए मैं देखा है कि उसका कैपेसिटर का एक जो टांग, ये कंपनी इतना छोटा करके ये कनेक्शन किया है जो वो ड्राई सोल हो गया था। तो इसलिए मैं वो कैपेसिटर को अच्छा करके सोल्डरिंग कर दिया। सोल्डरिंग करने का बाद दोस्तों वो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तो दोस्तों आपको एक बार ये लाइन फिर भी दोबारा ऑन करके एक बार दिखा देता हूँ। आप एक बार देख लीजिए। ठीक है दोस्तों, मैं मेरा पास एक कार्ड रीडर है और उस पर चिप लगा के मैं चला के दिखा देता हूँ। तो दोस्तों अब देख लिया है, इसका साउंड आ गया है। मैं साउंड को ऑफ कर दिया है क्योंकि इसलिए कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगा। साउंड ज़्यादा टाइम चलेगा तो ये सभी स्पीकर को जो नॉर्मल साउंड आ गया है और बिल्कुल ये ओके हो गया है। ठीक है दोस्तों। तो एक्चुअली दोस्तों ये जो प्रॉब्लम होता है ये एक छोटा सा प्रॉब्लम था, लेकिन कभी कभी ऐसा ही ये प्रॉब्लम छोटा सा आपको मिस्टेक के लिए बहुत मेहनत करना होता है। ठीक है दोस्तों। तो इसलिए आपको ये मैं शेयर किया है, मेरा जो नॉलेज हुआ है आप आज। और इस टाइम इलेक्ट्रॉनिक्स काम करने का समय, छोटा छोटा प्रॉब्लम के लिए बड़ा प्रॉब्लम आपको फेस करना होगा। ठीक है, इसलिए आपको बहुत कुछ ध्यान से काम करना होगा और बहुत कुछ आपका नॉलेज है, तब भी आपको इस टाइप प्रॉब्लम पर फंस जाता है कभी कभी। ठीक है दोस्तों। और दोस्तों कभी कभी हाँ ये जो हमिंग प्रॉब्लम ये ट्रांसफार्मर से भी होता है। तो दोस्तों फाइनली मैं टोटली ये होम थिएटर को कनेक्शन काट दिया और साउंड दे के आपको एक बार ऑन करके दिखा देता हूँ। ये जो बिल्कुल ओके साउंड ये आ जाता है। तो दोस्तों एक बार देख लीजिए। तो ठीक है दोस्तों, आपको ये सब कुछ दिखा दिया और कॉपीराइट स्ट्राइक जब ना आ जाए इसलिए मैं साउंड को ऑफ कर दिया है। तब भी दोस्तों साउंड को मैं लो करके एक बार दिखा देता हूँ। ये चारों स्पीकर से जो चारों साउंड आउटपुट होता है। ठीक है दोस्तों। तो ठीक है, ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए और ये चैनल पर अपना है तो प्लीज़ ये चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। टीवी, डीवीडी, होम थिएटर, कुछ भी इलेक्ट्रॉनिक्स पीसीबी रिपेयर करने का ऊपर मैं हमेशा ही